व्हील को पूरा तरह से निकाल चुके हैं। यहाँ पर दिखा दें, इस व्हील को इस साइड में रखे हैं। पहला जो स्पॉकेट वाला वायरिंग है, यहाँ पर इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर हिला के देखेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा पले है, ये दिख पा रहा है, पूरा तरह से हिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है वायरिंग अगर डैमेज निकलेगा तो हमारा जो है चैन स्पॉकेट चलेगा, और वायरिंग में इशू नहीं रहेगा तो जो है चैन स्पॉकेट को नया डालना पड़ेगा, क्योंकि चैन जो है बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हो रहा है और इस तरह से प्रॉब्लम आने के कारण जो है हमारा वो चैन गाइड रबड़ है वो भी कट चुका है, उसके लिए साउंड भी कर रहा है। तो इसको ओपन करते हैं, यहाँ पर इस तरह से स्पॉकेट को ओपन कर लेते हैं, बाहर निकालते हैं, उसके बाद आपको चेक कराते हैं वायरिंग किस कंडीशन में। तो इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा पूरा तरह से जो असेंबली को बाहर ले लिए हैं। यहाँ पर हम चेक कर रहे हैं दोस्तों, इसको दिख पा रहा होगा। तो वायरिंग में भी इशू नहीं लग रहा है, प्रॉपर तरह से चल रहा है, हल्का सा पले है। तो इसको पूरा तरह से बाहर निकाल लेते हैं, वायरिंग को भी निकालेंगे और देखेंगे वाकई में हमारा वायरिंग ख़राब है